हेलो गाइस, आज देखो ये हम गायों को तरबूज खिलाना है। दिखा बेटा गाय की आखारी कूड़ा, गाय को जरा जूम करके दिखा, पास जाके दिखा कूड़ा कैसे कर रही है, दिखा जरा हमको कैसे गाय कूड़ा खा रही है। पन्नी और दिखाई इधर वाली वो आराम कर रही है, उनको दिखा। बाकी ये काट रहे हैं हमारे सलीम भाई। चलो बेटा हाथ में लो, चलो खिलाओ। हाँ आनंद का बेटा खिलाओ, आराम से खिलाओ। ठीक है चल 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 आगे क्या आपने लंबा हाथ ऐसे खिला कर, ऐसे लंबा हाथ करके, ठीक है। चलो जाओ उसको खिला, छोटा वाला खिला का। छोटे वाले खिला, आ जा भी आ। आराम से छोटे वाले खिला तू, लाओ दो ले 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 ये दिखा खिला छोटे वाले ले भाई नम और सलीम से लिया बेटा और आराम ले। हाँ छोटे वाले खिला भाई, क्या उसको खिला रहा है, छोटे ध्यान रखिए। बड़ा थोड़ा थोड़ा हाँ कोई ना खाना हाथ में दे देते, बेटा रानी वाले दे दे। और भाई तुम नहीं खिलाओ,
हाँ खान कर दो। अब इस सब लोग ले जाओ उठा कर ले लो मत ले जाओ लड़ो मत खाओ प्यार लाओ मेरी आप पीछे खड़ी नहीं लड़ो मत लो खाओ खाओ खान दो और छावड़ा ले लाते रहिए इसकी तरफ नहीं को खिलाता हूँ लो आओ नहीं तो जो खाली होता है इधर लाते रहो बस ये खाली होगा उठा लो जाते हो बस खाली होगा नहीं ये खिला ये ये सबसे अलग है सबसे अलग थोड़ा सा मेरे तरफ लाओ भाई उठा कर ये बहुत सी जगह है जैसे जो खाली होता है लाते भाई मारो मत क्या कर रहे हो भाई इधर अलग है ये बड़ी बात है सब्जी खिलाते रहो ये खाली होगा तो उठा के लेके जाओ भाई देखो वो आ रहा है उसको भी दिखाओ
फिर ले जा रहे भर के उठा लीजिए तब तक करते हैं आजा इधर आजा यहाँ देखना गाई चारों तरफ कूड़ा ही कूड़ा है। जहाँ देखो वहीं कूड़ा, ये पन्नी कूड़ा ये सब खा रही हैं। अगर आप भी थोड़ा सा अपने इन पर ध्यान रखा करो, कुछ अपने घर से लिया करो रोटी पोटी बना के। थोड़ा सा यार देखना, जंगल है यहाँ, कोई देखने भाल भी डाले बना है। ये बेबोलते जानवर है, इनकी थोड़ी सी देखभाल कर लिया करो। चलो चलते गाइस, ठीक है। हेलो गाइस, आज अपने गायों को तरबूज खिलाया था। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और सपोर्ट करना ना भूलें। तो गाइस आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जिस तरीके से मैंने अभी आपको दिखाया था, जंगल में गाय कूड़ा खा रही है, पन्नी खा रही हैं, तो आप एक एक बंदा भी अगर अपनी थोड़ा भी ध्यान रखें इन गायों को, तो कूड़ा पन्नी नहीं खाएंगी। ज़्यादा नहीं तो आप घर से 4 रोटी बना कर लिया करो, उन्हें खिला दिया करो, ठीक है गाइस। बस यही रिक्वेस्ट है मेरी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करिए भाई को, ठीक है। बाय।